आज 25 अक्टोबर 2019 तो आज 10टी जिला माने कलेक्टर छुट्टी घोषणा कर जिला गुड़िक लिस्ट आपको मुझे कहीदे सका सका न्यूज आपंकर गोटे ओटीपी न्यूज गंजाम पुरी खोर्धा जाजपुर जिला स्कूल अंगनवाड़ी छुट्टी कराई सहित अन्य डिस्ट्रिक्ट ये आपंकर अपडेट होकर रोचे द्वितीय आपंकर रोचे केन्दुझर भद्रक बालेश्वर ढेंकानाल जिलार स्कूल अंगनवाड़ी छुट्टी घोषणा कर कलेक्टर डायरेक्टली तापर आउ दुईटी डिस्ट्रिक्ट रोचे सहित आपंकर रोचे केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर जिला छुट्टी घोषणा कर समस्त और स्कूल और अंगनवाड़ी छुट्टी रहीपर रही आपंकर 10टी जिला प्रबल वर्षा जो छुट्टी कर किसी डिस्ट्रिक्ट अच्छे जोटा कि आपंकर एम्प्लॉय मान उपस्थित रही इंस्ट्रक्शन कराई डीओ बा डीपीसी द्वारा आपंकर एम्प्लॉय मैंने प्रेजेंट रही कही तो आपण स्कूल जो पिला एब्सेंट मैंने आसबे ना कि आपंकर एम्प्लॉय जो रोचन प्रेजेंट रहे ये आपंकर गोटे लाइव अपडेट। थैंक यू फॉर वाचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।